ये देख यार, इतनी उनकी खिदमत करता रहता है, दाना उनका पानी कर दे पर उन्हें तो कोई पूछता नहीं। आ मल्ले दी लली छली सिर ते चढ़ा रखी है इन्होंने। लगिंग के टाइम पे आ गए सारा कुछ कर, मैं स्टैंड लगा दूंगा, काम कर लूंगा, मेरे को क्या। हाँ मेरे को क्या, सही बोल रहे। जो जिस चीज के काबिल हो उसको वो चीज देनी चाहिए। तो मुझे दो ना इज्जत, वकार, शोहरत। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ठीक है दोस्तों, मैं थोड़ा लेट आया हूँ काम से, तो हमदा पहले आ चुका था, तो उसने सेटअप पूरा अपना मतलब खोल दिया, पिंजरे वगैरह नीचे रख दिए हैं और मुर्गियों को भी खोल दिया, दाना वाना भी डाल दिया है। सलाम कर लो भाई। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि ठीक होगी। मेरे दोस्तों इसके हो गए 6 बच्चे। अच्छा, किसी भी का अभी तक भी एक ही है, मुझे लगता है बाकी अंडे फर्टाइल नहीं। 4 दिन हो गए, 4 दिन। तुमने पहले जो दिया था, जो पहला वाला, तो उसके बाद जो दिया था, कितने दिन बाद दिया था? 4-5 दिन बाद ही दिए। उसने 1 अंडा दिया था और फिर जो दूसरा अंडा दिया था वो दिया था 4 दिन बाद दिया था, और फिर 2 दिन बाद, फिर 2 दिन बाद, फिर 2 दिन बाद। कुछ समझ नहीं आ रहा मुझे। हमारे 6 बच्चे निकल चुके हैं और मटकी मैंने कर दी है इसकी साफ की है या चेंज की है? ये रखी हुई है दूसरी वाली, इसमें बच्चे डाले तो मुर्गियाँ खा जाती। अच्छा, अंडा कहाँ गया वो जो फर्टाइल नहीं है? अरे दिखाना था ना बीच, वो मैंने इधर रखा, मुर्गियों ने खा लिया, अंडा खा गई। तो उसमें वो था कुछ, वो पानी था। दोस्तों पानी हम देखते हैं अपने पौधों में पानी वगैरह है या नहीं है। माशाल्लाह यार, टमाटर हमारा बिल्कुल लाल हो चुका है। कल आपने देखा होगा सही से लाल नहीं था, अब देखिए पूरा लाल हो चुका है, टमाटर बन चुका है ये बिल्कुल भी। और बाकी पौधे भी ठीक हैं, ये फूल लग रहे हैं इसके ऊपर, तो ये माशाल्लाह इसके ऊपर नए पत्ते भी आ रहे हैं, तो ये भी ठीक है। इस पर अभी तक मिर्चें का कोई रिज़ल्ट नहीं है, इस पर तो भाई ये 2 ही खड़ी हैं। इस पर मिर्चें कब तक आएंगी? मिर्चें कब तक आएंगी? फूल का कोई नामो निशान नहीं है इसमें, फूल का कोई नामो निशान नहीं है। और इनका हाल देख लेते हैं। मेरी गंदम ग्रीन हो रहा है, लग रहे हैं दोस्तों। मेरी गंदम भी माशाल्लाह काफ़ी बड़ी होगी है। गंदम में घास है क्या है, लेकिन उगाई तो मैंने इसमें सिर्फ गंदम ही थी। गंदम निकलेगी पानी में, लगता है वो दे के जाते हैं, मिट्टी की रोज़ सुबह गीली होती है ना। हमारा दिन का राजा भी माशाल्लाह से सही से राज कर रहा है अपना। फिर से हमारे सेटअप पे दिन का राजा आ चुका है, क्योंकि पहले तो बिल्कुल ख़त्म हो चुका था। मेरे ये भाई है ना, जो सारा दिन का राजा मुर्गियों को खिला दिया था। खैर दोस्तों, मुर्गा कहाँ गया? मुर्गा बड़ी आसानी से हाथ में आ जाता है। अब बाकी मुर्गा पकड़ते तो थोड़ा शोर करते हैं। अब देखें भाई क्या हो गया आज? रुक जा, देखें ये इतना शोर नहीं करता बहरहाल। ये देखें, सब्र कर भाई, ये देखें ये आसानी से आ जाता है, इतना शोर वगैरह नहीं करता। अब जैसे हम अब ये देखें, इसको मैं गोल्डन वाली पकड़ूंगा, इसको देखना ओए, अब आसानी से पकड़ लूँगा। अभी अंदर चली गई है 12। आवाज़ चेक करें, माशाल्लाह मुर्गी बन चुकी है पूरी। 12 नहीं, खुली बदमाशी। आजा खुद आ रही है, खुद ये पकड़ लिया। ये देखें पूरी मुर्गी बन चुकी है माशाल्लाह। मतलब पूरी तो नहीं बनी अभी, मतलब ये चूज़ा कराने के लायक नहीं है अब। यानी कि इसका मतलब कि ये काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो चुकी है। अब इनकी चूँ चूँ की आवाज़ भी ये नहीं करते, तो चूँ चूँ करते रहते। और जो हमारा वाइट वाला चूज़ा जो हमें पड़ोसियों ने दिया था, ये अभी भी चूँ चूँ करता रहता है यार, इसकी समझ में आती। हालांकि उनके बराबर हो चुका है, फिर भी अभी तक चूँ चूँ करता रहता है। हाय हाय, दाना दाना
पता है तुझे देना है, सबर कर। क्या नहीं आई कुछ नहीं है, देखो खा लो। होगा तो खाएगी ना, कुछ नहीं है, जाओ। देखना हमको दे। ए इंसान बन जा। आ गए आ गए आ गए आ गए। वो आ गया, देखो वो आ गया, आ गया, आ गया। मेरी मुर्गियां आएंगी, पिंजरे तोड़ के आएंगी, जालियां फाड़ के आएंगी दाना खाने। दाना रखो इस पे, दाना। ये प्लेट निकाल के मुर्गियों को रख दो, इसमें तो खुद ही वो ले खाओ। खाओ। हमजा का माल है ये। देखिए यार इसका कलर सही आ चुका है। ये कब साफ करिए मटकियाँ? अभी कितनी देर होगी ये? देखिए दोस्तों, इसमें नीचे से हमने वो प्लेट निकाली है, तो अभी ये थोड़ा ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। पता नहीं क्या सिस्टम है। माशाल्लाह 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 माशाल्लाह। अबे मुर्गे, हाँ शराफत से मिलेगा तुझे। चल अनाम उठा, खा ले। इसके अंदर क्या खिला रहा है उनको? खाओ खाओ खाओ। तो चेंज किया हुआ है वो है। शाबाश शाबाश। इतना सूरजमुखी तो होगा ही, वो क्या खाएगा बेचारा। यहाँ थोड़ी जगह बना देते हैं कि ये हमारा बैठने के लिए हम इसको बनाते हैं, पिंजरा जिसके ऊपर हम बैठते हैं कभी कभार। वरना तो ये देखिए चेयर लगी हुई, एक वहाँ पे भी लगी हुई, वरना कभी कभी उस पिंजरे बैठ जाते हैं। हाँ इसको ओनर को पकड़ा था ना अभी, इसको नोटिनो को। ये इसके मुंह पे ये गीला गीला क्यों हो रहा है? उसको पता है कि मैं मेला हूँ। परिंदों को भी तुमसे ज़्यादा पता है, परिंदों को। कुछ तो उनसे सीखो, कुछ तो सीखो। ओए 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 200 बटरफ्लाई। अबे यार वहाँ चली जाती ना, फूल भी नहीं है। अभी 200 बटरफ्लाई आए थे बिल्कुल लाल कलर के। वो देखे ऊपर, वो जो आपको दिख रही है कपड़ों, वो यार नाम, हाँ उसके ऊपर बैठी थी। जैसे मैं कैमरा उधर करने लगा, वो यहाँ से उड़ के उधर चली गई। दोस्तों वो देखे प्लेन जा रहा है, तो जाने दे। प्लेन जा रहा है जो गाँव से अच्छा लगता है। यहाँ पे ऐसे प्लेन बहुत कम देखने को मिलते हैं। ऐसा लग रहा है जैसे कि स्टार टूटा हुआ गिर रहा है, लेकिन उसकी स्पीड ज़्यादा होती है। हमारे साथ वो खा रहे हैं, वो खा रहे हैं। वे नया नीडल। वे मारता है यार, ये मारता है। अरे का हाँ वो खा ले हैं, वो हराम की हैं। वो खा, हाँ खा, हमजा का माल है, खा मंडके का। वो भी खा रहे हैं। सूरजमुखी मैंने ज़्यादा डलवाई है। इसके लिए अलग से ले लेते। अलग से फिर कौन बचता है? मुर्गियों के लिए आई हुई है तो सब खाएंगे। नहीं सिर्फ इसको खिलाएंगे ना। हाँ उसके काम चेक करें। वो अपना जो उसने मुर्गा टेम किया था उसको सूरजमुखी खिलाता रहता है, बाकी सारी वो ग्रेवी में डाली हुई है उसमें। और कोई आती नहीं है, आता है आता नहीं। उनको खिलाओगे तो वो भी टेम होंगी ना। बटन खाना। चलो यार, ये देख यार, ये कल भी दरवाज़ा खोलने की कोशिश कर रहे थे, आज भी दरवाज़ा खोलने की कोशिश कर रहे थे। कौन सी कोशिशें हो रही हैं? ये अभी ऊपर चला गया, दरवाज़ा खो। खा ले। का हमजा का माल है। नहीं पूंछ चेक कर दोस्तों, इसकी पूंछ काफी ज्यादा बड़ी होती है। खा ले। और बस करो, सारा उनको खिलाएगा क्या? यस बेबी। तो ये इधर गरीबी में आए हुए हैं। यस बेबी। माँ तेरी की बेबी। यस बेबी यस। अबे आओ। ये क्या डाल रहा है? आओ। ये क्या चीज़ है? टुकड़े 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 टुकड़े। ये टुकड़े तो नहीं लग रहे, सूखे हुए टुकड़े हैं।
जिनका ग्राइंड करके फिर से सुखा के फिर दे रहे हैं। ये मल्ले दी लली चली। ये देख यार, इतनी उनकी खिदमत करता रहता है, दाना उनका पानी कर दे परोने तो कोई पूछता नहीं। आ मल्ले दी लली छली सिर ते चढ़ा रखी है इन्होंने। ओ यार इनको वापस सेट कर दे। हाँ वापसी रखो, रखो मिनट रखो। हाथ दी वो नहीं रहने दो। क्यों रहने दो, ठीक है कोई मसला नहीं है। लॉगिंग के टाइम पे आ गए दे उठा ले तो मदद करवा रहा हूँ ऊपर से। हल्ले का जमाना नहीं है। ना नहीं है निकलो। तो डूब रहा हो ना, उसको भी बंदा ख्याल से उठाए कहीं गले ना पड़ जाए। शाबाश। वो मैं हेल्प करवा रहा, मैं उठवा देता हूँ। बोल दे लॉगिंग के टाइम पे आ गए। भास रहा है पूरे व्लॉग में मेरी बेइज्जती करते रहते हैं। जो जिस चीज के काबिल हो उसको वो चीज देनी चाहिए। तो मुझे दो ना इज्जत, वकार, शोहरत। इज्जत वकार तो तुम्हारी नहीं है, हैं? वो तुम्हारी नहीं हो सकती। ये ऊंचा क्यों हो गया भाई? बेइज्जती सरेआम व्लॉग पे मुझ हीरो की बेइज्जती। तू हीरो नहीं है, तू साइड हीरो है। हाँ पकड़ अपना कैमरा, बना ले खुद वीडियो। हाँ नहीं पकड़ अपना कैमरा, बना वीडियो बना, काम भी कर, सारा कुछ कर। तो मैं स्टैंड लगा दूंगा, काम कर लूंगा, मेरे को क्या। हाँ मेरे को क्या सही बोल ले। सही बोल। इसको पानी डाल दे। ये देखे बोल बोल। वाह बोला। Hey! नाश्ता बन गया? नहीं अभी दूध देने गए मेरे को। मार इनको आवाज मार। अरे बोलो, आराम का दाना नहीं खाया करो। अच्छा तो यानी कि हराम खाते तुम भी बोलो भाई। देखे तुम कितना हलाल खा लेते हो। कहाँ गया ये रहा। हीरो कभी भी नहीं बोला। तुम भी बोलो ए। बोला तुम भी कुछ बोलो एंडिंग कर दो लोग की। चलो तेरे बच्चे कितने निकल गए? उसको कुछ नहीं पता है। तो खैर दोस्तों ये थी आज हमारी इसकी वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक लाजमी कीजिएगा। हमारे चैनल ड्रीम गार्डन को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। मिलेंगे इंशाल्लाह कल नए टॉपिक के साथ, कल की वीडियो के साथ। अभी के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।